बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। डॉक्टर साहिबानो, पसंद और पसीज़म कम मुहिम टॉपिक थे, दैट इज़ कॉल्ड न्यूनेटल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। ये दबूंगा आसान लफ्जों के, NRDSY, न्यूनेटल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। उस अदे मतलब दारे पूरा नू सर दे कंडीशन की पदी बीमारी के चिकल मासूम पैदाशी अगर तरफ पेपड़ो मसले ही अगर के बजाय अगर सांस से कम दे असैनी से अगर से उदागे मेन वजह से कम दे अगर सरफेक्टेंट डिफिशिएंसी। तब तो पुरुन लेक्चर के माँ वैल्यू सरफेक्टेंट योदा से लिपिड मारी क्यों ले चेदा लंग्स द कोलेप्स न बच की अदा लंग्स एक्सपांड कोलो के कार की। जो कलर सरफेक्टेंट कम शी न सरफेस टेंशन बस हुआ शी उदागे दवा जिन चे लंग्स के कम एल्व्यूलाई दी दैट विल बी कोलेप्स। नो कोलैप्स से कम दे द एल्व्यूलाई अगर द प्रिवेंट कोलो कार सरफेक्टेंट की होगा द सरफेक्टेंट लेवल मास के न कमी न्यू बे एल्व्यूलाई कोलैप्स की गई। और जिकल दे मा शुमानो के मुंह सारा ब्या लग जीत बा सांस से कम दे द सा पागस्तों की तकलीफी दे मा शुमानो जे कम द स्किन कलर दे अगर बदा से ब्लू ब्लू ही और दी जिकल सा अखली नई के बार रेस्पिरेटरी वीजिंग राजी। और कदे मा शुमान लो मुंह एक्सरे होकू नो ग्राउंड ग्लास अपेयरेंस ऑफ दी लंग्स बराजी। هغه ماشوم چې هغه د خپل ټایم نه مخکې د پرېګننسي په اوومه یا په اتمه میاشت کې پیدا شي پری میچور برتي او هغه کې د ساه اغستو مسلې بیا چې کله ایکس رې وکړو ایک ګراوند ګلاس اپیرنس اف دی لنګز راشي تھینک اباؤټ ان آر ډی ایس او د موست کامن کاز اف ان آر ډی ایس دیٹ از سرفیکټنټ ډیفیشنسی. اوس دا کم ماشومانو کې کېدی شي د ریسک فیکټرز دي. نمبر 1 پری میچورټي، کم ماشوم چې د خپل ایکزیکټ ټایم نه مخکې پیدا شي. ډایبټیز ډیورینګ پرېګننسی، کومو مورانو کې چې د شوګر مسلې مداغي ماشومانو کې د ان آر ډی ایس چانسز سیوا کیږي بیکاز اف انکریز فیټل انسولین. ځکه چې کومور کې شوګر دی ډایبټیز دی د مور ګلوکوز لیول هغه سیوای او پلیسنټا کراس کی ماشوم ته دي او چې کله ماشوم کې ګلوکوز سیوا شي نو هغه انسولین ریلیز کی. د دې د وجې نه سره د ماشوم ډېرې مسلې راځي چې وایي کې یو ان آر ډی ایس دی سی سیکشن ډیلیوري ده बिकॉज डिक्रीज रिलीज ऑफ फीटल ग्लूकोकार्टिकॉइड लेस स्ट्रेसफुल देन वेजाइनल डिलीवरी. पूरा द माशूम पैदाइश पर दो तरीकों की गई, यो नॉर्मल डिलीवरी द चाहे तमुंग वेजाइनल डिलीवरी वायु यो सी सेक्शन दे चाहे तमुंग ऑपरेशन तरीका वायु. कलच माशूम व वेजाइना जरिया बांधे राउजी डिलीवर की गई न कलच माशूम बार रोजी द यो पेनफुल कंडीशन दे न कलच द माशूम दासर च कम दे वेजाइना वाल बांधे प्रेशर लगी نمو سره گلوکوکارٹیکائیڈ ریلیز کی گئی اور گلوکوکارٹیکائیڈ اگر سٹیرائڈ ہارمون دی جدہ دا سرفیکٹن پر ریلیز کی کار کی نو کم معشوم چی نارمل ڈیلیوری بانی پیدا کی گئی اٹ از اے فورس فل ڈیلیوری اٹ ول ریلیز مور گلوکوکارٹیکائیڈ دیٹ لیڈس ٹو مور ریلیز آف سرفیکٹنٹ. اور کم معشوم چی منہ سر دا سے پا عام سی سیکشن پیدا کی گئی اے کہ حضور نہ لگی نہ کہ گلوکوکارٹیکائیڈ نہ راضی نو سرفیکٹنٹ کا میں دو چانسز ڈیری. اس کچرے یو مور دا هغې اومه میاشت ده یا اتمه میاشت ده د پرېګننسي هغې کې دا خطرې چې د دې نه ماشوم ضایع کېدو ولري یا مور ته یو داسې مسله راغله چې د هغې ماشوم اوس په سي سیکشن باندې ډلیور کول دي نو مور له به داسې څه ورکوو چې هغه ماشوم کې سرفیکټن ریلیز سیوا کړي. میټرنل ګلوکوکارټیکایډ بیفور برت، د پیدایش نه مخکې مور ته مونږ ګلوکوکارټیکایډ ورکو او داسې چلو کې دا پلیسنټا کراس کړي او په ماشوم کې سرفیکټن ریلیز سیوا کړي چې د هغې د وجې نه لنگس میچورٹی کی ہیلپ کی گی. او کم معشوم چے پیدا شوے دے اوگا کے دا سرفیکٹن کمے دے نوی ایکزو جینیس سرفیکٹن فار انفینٹ چے کم معشوم دے اگر تمو دبار نا چے کم دے مو سور کو سرفیکٹن پور کو. تیراپیوٹک اکسیجن کین ریزلٹ ان ریٹینو پیتی او پری میچورٹی انٹرا وینٹریکولر ہیموریج ان برونکو پلمونری ڈسپلیزیا دا ریب بس دا کے آر آئی وی چے کم سپلیمنٹل اکسیجن دے اگر مو نشو ورکولے مو بس سرفیکٹن پور کو ځکه ماشوم کې چې سرفیکټنټ کمی او تر بار نه اکسیجن ورکې ماشوم ته دا درې مسلې پورې شي ریټینوپیتی او پری میچورټی انټرا وینټریکولر هیموریج ان برونکو پلمونری ډسپلیزیا. دی وی کچرې موږ داسې یو ټیسټ کو چې مور کې موږ ته پته لګي پرېګننسي کې چې دې سرفیکټنټ لیول ټیک دی که ټیک نه دی. سکرینینګ ټیسټ فار فیټل لنګ میچورټی دیټ از لیس دین ان سفنگومایلین ریشو، دې ته وی ایل ایس ریشو لیس دین sphingomyelin ratio in amniotic fluid. لگا چھ کم amniotic fluid دی پائے کہ مونگ lecithin اور sphingomyelin ratio چھ کم دے چھکو کچھرے laboratory والے مونگ توائی چھ دا 2 نپ سیوا دے کچھرے دا LS lecithin sphingomyelin ratio
एमनियोटिक फ्लूइड की प्रेगनेंसी के दर ना लेबोरेटरी पॉइंट ऑफ व्यू सर दोनों से वारा ला दैट विल बी हेल्दी मशरूम हेल्दी रे लेस देन 1.5 द नो मशरूम के द एन आरडीएस चांसेस डेयर दे दम सर इम्पोर्टेंट है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और परसिस्टेंटली लो ऑक्सीजन टेंशन कम मशरूम था जो प्रेगनेंसी की ऑक्सीजन पर सही मकदार सर न मिला भीगी अगर ऑल द टाइम ऑक्सीजन लेवल कम मिला भीगी तो आगा मासूम की मुसरा द पीडीए चांसेस से कीगी असेवा कीगी मतलब द खबर तरह के नो न्यू नेटल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम द लंग्स आगा मसला दा चिपदे के सरफेक्टेंट कमीगी और लंग्स पर के कोलेप्स कीगी बिया मासूम ता पसा वस्तों की तकलीफ राजी कचरे मुसरा यो मासूम दे अगला पैदा शेवे न दे और सरफेक्टेंट मु सेवा कुल वाड़ो नमंग मोड़ तमंग ग्लूकोवाट कार्टिकाइड लगू अगे तो वायु बीटा में था सो और कचरे मासूम पैदा दे अगर के एनआरडीएस थे अब वो मासूम तरबार नवर को सरफेक्टेंट सही था उस रजू रेस्पिरेटरी ट्री उस मुंग रेस्पिरेटरी एनार्ट में तरजू जे कम रेस्पिरेटरी ट्री दा जे तम द्वेव नु मखलू रेस्पिरेटरी ट्रैक दसा अगस्तो जे कम लार दा नाले दा अगर ते रेस्पिरेटरी ट्री वायु दमंग तकसीमु पदवो के यो तमंग कंडक्टिंग जोन वायु बल तमंग रेस्पिरेटरी जोन वायु पर दौड़ के मुंग उस डिफरेंस वायु जे कंडक्टिंग जोन से दे रेस्पिरेटरी जोन से दे वी कंडक्टिंग जोन इज अ लार्ज एयर वे कंसिस्ट ऑफ देखिए नोज राजी पेरिंग्स लेरिंग्स ट्रेकिया एंड ब्रोंकाई मतलब पोज इन वाखला द नोज न वाखला तरदे ब्रोंकाई पूरे चुसुम्र ईर यादा दे आर हेल्प इन द कंडक्शन ऑफ द एयर जगह तक कंडक्टिंग जोन भी वी एयर वे रिजिस्टेंट हाइएस्ट इन द लार्ज टू मीडियम साइज ब्रोंकाई स्मॉल एयर वे कंसिस्ट ऑफ ब्रोंकिओल दैट फर्दर डिवाइडेड एंड टू टर्मिनल ब्रोंकिओल एंड लीस्ट एयर वे रिजिस्टेंस दिवी चुसुमरा मुंसरा लार्ज टू मीडियम साइज ब्रोंकाई पाए के द एयर रेजिस्टेंस चे कम देगा सेवाई और जसुरा कमी गई मतलब साइज की एयर रेजिस्टेंस हम कमी गई यदि कंडक्टिंग जोन कार से दे वार्म ह्यूमिडिफाई एंड फिल्टर एयर बट डज नॉट पार्टिसिपेट इन द गैसियस एक्सचेंज लगोस मिसाल सता उस तपयो आम लफ्जों के दम सर ट्रिक किया था ये तमंग एयर पाइप वायु वेंट पाइप पर वायु दम सर मिसाल के तौर पे दम सर सदा ट्रेकिया दैट इज नोन एज ट्रेकिया उस पदे ट्रेकिया के चकम दे मु सर फॉर एग्जांपल एयर दे द एयर चकम दे द खुद सर बलान दे और बरा जी राजी बदा मु सर गैशियस एक्सचेंज के कारो निकी मतलब उस द रेस्पिरेटरी ट्रैक एनाटॉमी दा से जोड़ा शेवे दा जदा सिर्फ बस पदे की जी राजी द आगा एयर जगह पो गैशियस एक्सचेंज की सनाली और कंडक्टिंग जोन के प्रति अगर द एनाटोमिकल डेड स्पेस भी बल दम से जुड़ शेवे द कार्टिलेज और गो ब्लड सेल ने दा एंड दैट इज एक्सटेंड अप टू द ब्रोंकाई बदे के जकम एपिथीलियम दे दैट इज सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड कोलमनर एपिथीलियम बदे ट्रेक या और ब्रोंकस के जकम एपिथीलियम दे ये कि मुसर सीलिया दा और सीलिया मुसर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दी कचरे से अनवांटेड पार्टिकल द बार नरा गए नगद सीलिया बार तरफ तो बासी छगम सर दन न पाते निशी और इन्फेक्शन चांसेस कमी विजेट मेक अप द एपिथीलियम ऑफ द ब्रोंकस एंड एक्सटेंड टू द बिगिनिंग ऑफ टर्मिनल ब्रोंकियोल देन ट्रांजिशन टू द क्यूबॉइडल सेल क्लियर म्यूकस एंड डेब्रिस फ्रॉम द लंग दैट इज म्यूकोसिलरी स्केलेटर अरे मतलब धारे सो म्यूकस वगैरह या अनवांटेड पार्टिकल चाहे तुम डेब्रिस वायु या पैथोजन वगैरह राजी मतलब सीलिया चिकम ने अपवर्ड बीटिंग की और दामूसा चिकम ने सिकी दामूसरा फॉर एग्जाम्पल दद अनवांटेड मटेरियल बार तरफ तो वतो के हेल्प की दे तुम म्यू को सेलरी एस्केलेटर वायु वे एयर में स्मूथ मसल एक्सटेंड टू द एंड ऑफ टर्मिनल ब्रोंकियोल स्पेयर बियॉन्ड दिस पॉइंट लेकर पर एयर वे के कागा ब्रोंकस थे कागा ब्रोंकियोल ली पर ये टूलो के मुसा जेको मसल ली अगर स्मूथ मसल ली तो स्मूथ मसल द ब्रोंकियोल पूरी लान दे बिया नी मुतासु बदास दके कि द नोज न वाखला तरफ ब्रोंकाई पोरे चेकम द रेस्पिरेटरी ट्रैक एरिया दा विद द कंडक्टिंग जोन वायु तदे कार सिर्फ दारे ते दा कंडक्शन के कार की द ह्यूमिडिफिकेशन के कार की द एयर वार्मनेस के कार की और द गैसियस एक्सचेंज के कार निकी बल ददे एपिथीलियम सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड कोलमनर एपिथीलियम ने द जम सरदा के द इंपोर्टेंट थे रेस्पिरेटरी जोन के बे लंग पैरेन्काइमा चाहे के रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूली एल्वियोलर डक्ट एंड एल्वियोलाई और द आगज ये दे द पलंग के दन न दे दे पार्टिसिपेट इन दी गैशियस एक्सचेंज मुंग पसा के ऑक्सीजन अखलू अगलान दे ब्लड लोअर को और द ब्लड न कार्बन डाइऑक्साइड रखलू और बे पसा के बार उगासू मतलब ऑक्सीजन ब्लड लोअर कोल
और द ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड अवस्था दैट इज डन बाई रेस्पायरेटरी जोन दैट इज कॉल्ड गैसियस एक्सचेंज। बताइए क्यों सर क्यूबॉइडल सिल्ली इन द रेस्पायरेटरी ब्रोंकियोल और देखिए सिंपल स्क्वेमस सिली अप टू द एल्वियोलाई सिलिया टर्मिनेट इन द रेस्पायरेटरी ब्रोंकियोल एल्वियोलर मैक्रोफेजेस क्लियर द डिब्रीज पार्टिसिपेट इन द इम्यून रिस्पॉन्स। नजल तक वो बोरे पदे कंडक्टिंग जोन के चिकम अनवांटेड डिब्रीज दी या म्यूकस दे या पैथोजन दे अगर बाहर उबासल दैट इज द फंक्शन ऑफ सिलिया। और दिलता चिकम पर रेस्पायरेटरी जोन के मुंह सर अनवांटेड पार्टिकल डिब्रीज या पैथोजन दे अब बाहर तो उबासल दैट इज द फंक्शन ऑफ एल्वियोलर मैक्रोफेजेस। बताओ सो बताओ देखें जो दो सेल विच फेगोसाइटोस एंड देन क्लीन या क्लियर द एरिया इन रेस्पायरेटरी जोन फ्रॉम अनवांटेड पार्टिकल दैट इज कॉल्ड एल्वियोलर मैक्रोफेज। ये तुमसे वायु एल्वियोलर मैक्रोफेज मगर अब एक कंडक्टिंग जोन के टॉप स्टडी द हो रहे थे। यदि कि मुझ सर मिसाल के तौर पे बारह नोजरा जी फेरिंग्स थे लेयरिंग्स थे बिया ट्रेक या था ट्रेक या मुझ सरदार है ते ट्रेक या ना बिया मुझ सरदार यो लेफ्ट ब्रोंकस यो राइट ब्रोंकस दी तब ब्रोंकाई भी और बिया द वाड़ो वाड़ो ब्रांचेस चिकन दी द ब्रोंकियोली और टर्मिनल ब्रोंकियोली दर दी पूरी द मुझ सर कंडक्टिंग जोन दे। यदि कि सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलियरेट कोलमनर एपिथेलियम देखे द सीलियारा द वाड़ो वाड़ो चिकन द सीलिया द उदाहरण सर से की द बीटिंग की अपवर्ड डायरेक्शन के उदाह से का अनवांटेड पार्टिकल ला दी अगर लंग्स था तो परे हो दो ना बच गई। बल देखे मुझ सर द गो ब्लड सेल ले गो ब्लड सेल सिक्रेट म्यूकस एंड दे कीप द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट वेरी वेरी वेट एंड हाइड्रेटेड दम सर डिहाइड्रेशन बच गई। देख मुझ सर स्मूथ मसल उम दी और सुर व्यांग सर लान दी जू व्यांग सर क्यूबॉइडल सेल ला दी पता सो गोरे अधीन अपस व्यायाम उस तरह रेस्पायरेटरी जोन स्टार्ट की गई तो पर रेस्पायरेटरी जोन के बदरे खबरें ले लाजिमी थी तदा बतासो जदा रेस्पायरेटरी जोन पदे के रेस्पायरेटरी ब्रोंकियोली और एल्वियोलर सेक्स थी पदे के बे एल्वियोलर डक्ट राजी और अधे रेस्पायरेटरी जोन मेन कार दारे दैट हेल्प इन दी गैशियस एक्सचेंज। पदे के सिंपल क्यूबॉइडल एंड सिंपल स्क्वामस एपिथीलियम दे बके पदे के स्मूथ मसल निश्ता दे के स्पेयर दी स्मूथ मसल इज एब्सेंट। बल मोस्ट इम्पोर्टेंट चिकन दे दागना ताउस तो एम सी क्यूज रहा दी अगदा लान दे वाला जेरे पदे के मुसर दा एल्व्यूलाई दा पर एल्व्यूलाई के दन ना मुसर यो न्यूमोसाइट टाइप 1 दे जिदा 97% दा मुसर दा लंग पेरेन्काइमा जुड़ी और द न्यूमोसाइट टाइप 1 मेन कार दारे जिदा पर गैसियस एक्सचेंज के कार की। बल द न्यूमोसाइट टाइप 2 दे यदि मेन कार दारे जिदा सर्फेक्टेंट रिलीज की और सर्फेक्टेंट चिकन दे अगर सरफेस टेंशन कमी और लंग्स कोलेप्स बच की और न्यूमोसाइट टाइप 2 एक्ट एज अ स्टेम सेल फॉर द रिपेयरिंग ऑफ न्यूमोसाइट टाइप 1। द न्यूमोसाइट टाइप 1 डैमेज शू या खराब शू दागे दोबारा रिपेयरिंग चेकन दे अगम द न्यूमोसाइट टाइप 2 की और दीजे के कचरे अनवांटेड डिब्रीज या अनवांटेड पैथोजन वगैरह राशि दागे द क्लेरको दफारा एल्वियोलर मैक्रोफेजेस पर आती दास दाको चेक कंडक्टिंग जोन चेकम दे से दे रेस्पिरेटरी जोन से दे और भी आप आगे के चेकम मेन मेन एरिया दी अतः उस तमा डायरेक्ट एक्सप्लेन करो उस राजू प्रॉपरली द लंग्स एनाट में तराजू उस गोरा द हम सर एयर पाइप थे द हम सर द कार्टिलेजेस न जोड़ दे इनकम्प्लीट सी शेप कार्टिलेजेस दी और दे पॉइंट था द आगा पॉइंट थे चिपकम से बांधे द ट्रेक या मुसर डिवाइड शी और लेफ्ट ब्रोंकस और पराइट ब्रोंकस के मुतासु बस द कवे आगा पॉइंट चगा मुसरा ट्रेक या डिवाइड की दुआ ब्रोंकस था अगजे तमु सवायु कैरी ना वायु मुझगोरा दी वी चिकम राइट लंग दे लग जमु दुआ लंग दी यो राइट थे यो लेफ्ट थे विच राइट लंग हैज थ्री लोब पर राइट लंग की थ्री लोब दी और लेफ्ट हैज लेस लोब दैट इज टू लोब एंड लेंगुला दैट इज होमोलोगस ऑफ दी राइट मिडल लोब। मैं बड़े टिक जान पोए के राइट लंग के मुसरत द्री लोब दी पर लेफ्ट लंग के मुसरत दुआ लोब दी लेफ्ट लंग के जिद यो लोब कमे दे अगर पूरा कर दे जो एरिया द लेफ्ट लंग के अत लेंगुला वायु सही इंस्टेड ऑफ मिडल लोब लेफ्ट लंग हैज स्पेस ऑक्युपाइड बाय हार्ट गोरा पर राइट लंग के होद्री लोब दी और पर लेफ्ट के मुसर दुआ दी नीचे कम कमी पर लेफ्ट लोब के दे या पर लेफ्ट लंग के दे अगर लोब चे कम दे दगे अगर से चे कम दे दैट इज ऑक्युपाइड बाय द हार्ट अंग सच ऑक्युपाई कर दे हार्ट ऑक्युपाई कर दे। The relation of pulmonary artery to the bronchus at each lung hilum is described by Rawls. We right lung check on the right pulmonary artery that is anterior
राइट ब्रोंकस एंटीरियर टू पल्मोनरी आर्टरी और लेफ्ट इज सुपीरियर विकेरिना इज पोस्टियर टू एसेंडिंग एओर्टा एंड एंटीरियो मीडियल टू डिसेंडिंग एओर्टा। दमक के राजू अब डिस्कस को डिटेल सरा हम सर गजरे इन केस यू फॉरेन बॉडी द बार न पगलते बांधे एक्सीडेंटली फॉरेन बॉडी इन हेलो शो मोस्ट कॉमन लंग तचिदाजी दैट इज राइट मेन ब्रोंकस लीडिंग टू राइट लंग। वी राइट लंग इज द मोस्ट कॉमन साइट फॉर इनहेल्ड फॉरेन बॉडी दगे वजह दारा चिकम द राइट ब्रोंकस दे दम सर मोर वाइडर दे फुलो दे और दम सर मोर वर्टिकल ले दस उलाड़ उलाड़ ले ओबल शॉर्टर देन द लेफ्ट दे द लेफ्ट चिकम दे दल ओब्लीक दे द नेरो दे और द लॉन्ग दे नुकम ब्रोंकस च पुलोवी वाइडरी और शार्टी नु कचरे ट्रेक या के फॉरन बॉडी डाला नु हवा मु सर आगा ब्रोंकस तरफ तजी च पुलोई वाइडरी नु राइट साइड तक तजी नु दी खबर अदा की च द मोस्ट कॉमन मतलब दार है द मोस्ट कॉमन साइड चगे तमु सर फॉरन बॉडी इनहेल की गई दैट विल बी व्हाट आंसर इज राइट लंग हम सर कम यो दे राइट लंग दे जरा उस तक पता ही सुधी भी कचर योकस थे वाइल सोपाइन कचर दा से उधर है सीधे उधर है और अगर फॉरेन बॉडी इंटर शो दैट विल प्रेजेंट एंड गोज टू द सुपीरियर सेगमेंट ऑफ द राइट लोअर लोब राइट लंग तबजी राइट लंग क्यों सर द्री लोब दी अपर मेडल एंड लोअर लोब द लोअर लोब चिकम बारह सेगमेंट है सुपीरियर सेगमेंट ऑफ द लोअर लोब दे तब फॉरेन बॉडी जी कचर योकस व सोपाइन के दे और कचर योकस थे वाइल लाइंग ऑन दी राइट साइड मतलब राइट साइड बांधा से डाडा बांधे प्रोते नगो बया राइट अपर लोब तजी और अप राइट थे नाचते या उलाड़ दे बया को ग्रेविटी दवा जना बया बलान दीजी नो राइट लोअर लोब तजी द थ्री टिक इज दके पदे की यो एम सी क्यूज रहा दी नो मुंग सर पदे किम राइट थे पदे किम दे पदे के मतलब कचर योकस मलास थे उलाड़ दे हर संग दे मोस्ट कॉमन साइड चिकम द फॉरन बॉडी दे अमू सर राइट साइड दे राइट लंग दे अदागे वजह चिकम दे द ब्रोंकस दे वाइडर दे बल शॉर्टर दे और मोर वर्टिकल ले उदा बस द कवे कि सोपाइन की नुकम देता वजी कचरे अप राइट की कम देता वजी और राइट लाइंग डाउन ही नुकम देता वजी दम सरा दे तबोरे द ब्लू कलर जिता सुबी ने दैट इज कॉल्ड दी राइट अपर लोब दम सर सदे राइट अपर लोब दे द कचरता सुदा उगोरे दे गाड़े द पिंक टाइप च दे द राइट लोअर लोब दे और द येलो चिकम दे द येलो दैट इज राइट मिडल लोब आगा लंग छिपाई के द्री लोब जी दैट विल बी राइट लंग तम सर सदे राइट लंग उस दे तो गोरे पदे के मुंह सरा द यो मुंह सर द ब्लू दे द गार्ड दैट इज कॉल्ड लेफ्ट अपर लोब अबल द रे दैट इज कॉल्ड लेफ्ट लोअर लोब सही द उस गोरा द चिकम राइट अपर लोब दे और द मिडल लोब दे मंस के दम सर चिकम सेपरेटिंग पॉइंट थे ये दम हॉरिजॉन्टल फीचर हुआ और जिकम राइट मिडल लोब और राइट लोअर लोब दे दी मंस के जिकम सेपरेटिंग पॉइंट थे ये तो ओब्लिक फीचर वायु नंग वायु चुप राइट लंग के द्री लोब दी दो फीचर दी दल तमु सिर्फ लेफ्ट लंग के दो लोब दी दी फीचर दमु ओब्लिक दे कम सर सिर्फ यो दे दी भी दम सर हार्ट थे विदिल ते जिकम लेफ्ट मिडल लोब पकारो दगे पजे अगर स्पेस से कम दे हार्ट गिर कर दे चेतमुंगा लेंगुला वायु लेंगुला इज अ पार्ट ऑफ द लेफ्ट लंग विच इज ऑक्युपाइड बाई द हार्ट दम सर हार्ट ऑक्युपाई कर दे देन पस राजू दैट इज कॉल्ड डायफ्राम स्ट्रक्चर उस डायफ्राम से कम दे दम सर शिशिर दे इट इज अ चीफ रेस्पिरेटरी मसल दम सर से दे चीफ रेस्पिरेटरी मसल ले डायफ्राम से कम दे ददे पर दरिया बांधे मुंसा अखलू और फ्रीदू तोरे से केविटी चिकम चेस्ट केविटी और जमुन एब्डोमिन दे दवाई परमानेंस के चिकम सेपरेटिंग मसल ले अनुसार डायफ्राम ने बल दे डायफ्राम के स्ट्रक्चर पास की गई स्ट्रक्चर द तोरे से केविटी ने लान दे एब्डोमिन तरी दी और सद एब्डोमिन ने बरा तोरे से केविटी तरह दी आगा स्ट्रक्चर विच परफोरेटिंग डायफ्राम आई गोरा मुंसर डायफ्राम के कचरे मुंसर दर्जे ने स्ट्रक्चर पास की गई उदा शात चिकम वर्टेब्रा त महामख राजी अगर T8 दे बस स्ट्रक्चर च डायफ्राम के पास की अगर शात राजी T10 और T12 अगर स्ट्रक्चर च अगर डायफ्राम के पास की गई एट द लेवल ऑफ T8 अगर इंफीरियर वीना के वादा राइट फ्रीनिक नर्व दे चिकम पर T10 बांधी जी अगर एसोफेगस दे वेगस नर्व दे और चिकम T12 दे अयोटा दे थोरेसिक डक्ट दे और एसाइगस वेन दे जिदा तस्दई पदे की यो एम सी क्यूज राजी छे मुस्ता पर डायफ्राम के
T8, T10 और T12 अदे एरिया वाने कम कम स्ट्रक्चर जी नगोरा दस द के वेरी वेरी इंपोर्टेंट वन तरी सिली कली दी दैट इज कॉल्ड I8 10x एट 12 नो आई मीन इनफीरियर वीना केवा A T8 बांधे जी और 10 मीन T10 बांधे E फॉर एसोफेगस और G फॉर गस वेगस नर्व और 8 12 पर 12 बांधे 8 A फॉर अयोटा A फॉर इजाइगस वेन एंड T फॉर थोरेसिक डक्ट जदा दोस्त पता ही वो बिया इंपॉर्टेंट वन अगर T8 वीना केवा दे T10 एसोफेगस है और T12 अयोटा दे जदा दोस्त हां महा उस दई बल मोस्ट इंपोर्टेंट डायफ्राम इज इनर्वेटेड बाय अ नर्व नोन एज प्रेनिक नर्व दैट इज कॉल्ड C3 C4 एंड C5 C3 टू C4 C3 टू C5 मतलब दारे ची C3 C4 C5 लॉजिकल योजेशी अदेने ची कम नर्व जुड़ेगी दैट इज प्रेनिक नर्व पेन फ्रॉम डायफ्राम इरिटेशन कैन रेफर टू द शोल्डर दैट इज C5 ट्रेपीजियस C3 C4 प्रेनिक नर्व इंजरी कॉजेस एलिवेशन ऑफ एब्सुलेटरल हेमीडायफ्रामेटिक ऑन एक्सरे दी जिकल डायफ्राम इरिटेट शी दगे से इंजरी शी दगे द वजन जे कम पेन दे दर्द दे तम सिर्फ लेफ्ट शोल्डर की फील की गई जक दाम सिर्फ बल तरफ द रेडिएट की गई रिजल्ट चिता सो गोरे मोस्ट इंपोर्टेंट वन दी रिजल्ट जे कम खबर करेगा दैट इज वेरी वेरी इंपोर्टेंट फॉर द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू रिजल्ट बताओ चेक कम दे द क्वेश्चंस द कवे जक दे के जे कम मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट थे अब उस मुंगदा दे के उस द को गोरा दिल दे कम दे दीदा खबर कड़े दा कि C3 C4 C5 कीप द डायफ्राम अलाइव दम सर डायफ्राम अलाइव साथी उस द दृश्य न बस द कवे दे तभी का अदर बाइफोर्केशन बाइफोर्केशन मीन च आगज है च अल तमु सर यो स्ट्रक्चर मतलब दो तरह डिवाइड की गई लक उस मु सरा कामन कैरोटेड आर्टरी चिकम कामन कैरोटेड आर्टरी दा दम सर बाइफोर्केट की गई द दो तरह डिवाइड की गई एक्सटर्नल कैरोटेड आओ इंटरनल कैरोटेड था एट द लेवल ऑफ C4 लगा चिकम सर्वाइकल फोर वर्टेब्रा था अधि महामख बने के चिकम कामन कैरोटेड आर्टरी था दम सर एक्सटर्नल कैरोटेड था और इंटरनल कैरोटेड था कन्वर्ट की गई बल दे ट्रेकिया बाइफोर्केट एट T4 चिकम ट्रेकिया था द लेफ्ट मेन ब्रोंकस राइट मेन ब्रोंकस था डिवाइड की गई एट द लेवल ऑफ T4 और एब्डोमिनल एओर्टा बाइफोर्केट एट द लेवल ऑफ L4 L4 जिकम दे लंबर फोर वर्टेब्रा अधि महत जिकम एब्डोमिनल एओर्टा था द कन्वर्ट की गई राइट कॉमन इलियक आर्टरीज ऑन राइट साइड कॉमन इलियक आर्टरीज ऑन लेफ्ट साइड दस स्लाइड देर ज्यादा इंपोर्टेंट थे तो बे खुदा देखे जो डायफ्राम चिकम नर्व दे कम नर्व च डायफ्राम इनर्वेशन की दे नुम सदे ब्रेनिक नर्व दे प्रेनिक नर्व के मुंह सर यो C3 दे यो C4 दे और यो C5 दे इधर ता सुन दे और भले खबर है कि मेन पॉइंट दारा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जी मुंह सर डायफ्राम ना पक्कम लेवल कम स्ट्रक्चर पास की दे ऑल आर रियली रियली इंपॉर्टेंट उम्मीद दर हम नल वाइस करम ता सो पक्षी भी इंशाल्लाह सबा और पसी नेक्स्ट लेक्चर वाइस जजाक अल्लाह अल्लाह हाफिज़।